विवान को आ रही है हिचकी। अभी विवान ले रहा है हिकअप्स। विवान लेता है हिकअप्स और मम्मा कर लेगी हैंड पे किसी। मम्मा करती है हैंड पे किसी विवान को, हैंड पे किसी। मेरे बेबी को हिकअप्स आ रही है, हिकअप्स। विवान आज मम्मा ने ना पापा के लिए फास्टिंग कर ली थी, ये देख। विवान सोने से पहले अच्छे कपड़े पहनता है। ये विवान का नाम लिखा हुआ है, विवान को दिखाओ भाई। विवान जब तू बहुत बड़ा हो जाएगा ना तब तुझे पता चलेगा मम्मा पापा कितना प्यार करते हैं। विवान बातें कर रहा है, कह रहा है कि अच्छा कितना प्यार करते हैं मम्मा पापा कितना प्यार करते हैं और कितना प्यार करते हैं बेबी को। अब तो छोटे बेबी ऐसे करने पे मुंह खोलता है, मुंह खोलता है। पहले नहीं खोलता था, नहीं खोलता था ना पहले। पहले तो विवान बहुत छोटा बेबी था। अब विवान 25 डेज ओल्ड है, 26 डेज ओल्ड है आज। 26 डेज में इतना क्यूटी बेबी हो गया मिला। इसको कौन याद कर रहा है अभी? इसको दादी याद करती है। दादी बोलती है मैंने विवान को देखा ही नहीं था। दादी ने कल देखा विवान को। दादी से मालिश कराता तो जल्दी बुलाता। मम्मा पापा तो ऐसे ही कर देते हैं ना। दादी तो अच्छी अच्छी मालिश करती, जोल जोल से, जोल जोल से। विवान कुछ आपको बात बोलनी है? नहीं कुछ नहीं बोलनी। मैं कहाँ जाऊंगा इंडिया। मैं बालबी दीदी से कम मिलूंगा। बालबी दीदी तेरी इतनी अच्छी है। बालबी दीदी के साथ रह के ना तू थोड़ा चंटू बंटू बनता, थोड़ा बड़ा होगा ना। बोल दिया। मुझे यही पूछना था, बोलवाना कैसे, बस यही बोलता है। वही मुंह बनाया। बिना बात के रोना ही कोई मतलब ही नहीं है। देखो ये देखो, अभी इसके बाद को भूख लग जाएगी ना, फिर हिचकी लग रही है, फिर खाना फिर मम्मा पीट चलेगी। गाय माता हमें कुछ नहीं आता। हम तो छोटे से बेबी हैं, हम तो छोटे से बेबी है, इतने छोटे से बेबी। मैंने चलिए आँख साफ करनी है। चलो आजा बंद कर दो, इसकी रिकॉर्डिंग बंद कर रहे हैं। आजा मम्मी पास आजा।